अगर आपका खांसी ज़ुकाम 15 दिन के अंदर ठीक नहीं हो रहा है, 15 दिन तो मैं आउटर लिमिट बोल रहा हूँ, आपको प्रॉपर्ली उसको इन्वेस्टिगेट कराना बहुत ज़रूरी होता है। बिकॉज़ हमारे पास कई पेशेंट्स आते हैं कि उन्होंने अस्थमा का, जो जैसे मैंने इनिशियल में बताया, अस्थमा का इलाज ले रहे हैं, कोई खांसी ज़ुकाम का इलाज ले रहा है, उसकी ना दूरबीन की जाँच हुई, ना सीटी स्कैन हुआ, ना कोई अंदर की अंदरूनी जाँच हुई। तो और जब हम जाँच करते हैं तो पता चलता है कि उसको तो कुछ और ही बीमारी है। तो अगर खांसी ज़ुकाम आपका 10-15 दिन में ठीक नहीं हो रहा है तो उसको सीरियसली लें और उसका इन्वेस्टिगेट करा के उस बीमारी की जड़ पे पहुँचें।